गुड मॉर्निंग समस्त की माने यहाँ हूँ टाइम हो गलानी आसी 8:30 आउ ए जल्दी जल्दी कहीं वॉइस रेकर्ड दूसरी कौन यहाँ टी माने पुअर क्लास चलता तेणु टी कथा हो पार नी से चापिंग वॉइस रेकर्ड दूसरी से मोबाइलटा ये सॉरी वीडियोटा ये स्टार्ट करी आपण मैंने केमिति अच्छा कौन मत कमेंट कर जानबी आशा करुँच आपण मैंने बहुत भलरे थे मुझे बहुत भलरे अच्छी आउ एटा हूँ सॉरी गुरुवार ब्लॉगटा आउ गुरुवार सॉरी मंगलवार ब्लॉगटा मंगलवार आउ किसी बुधवार मु एबे मो झी बेसन चिल्ला मुझे कहती आपण बनई से गोटा एना खाइबा स्टार्ट करी आउ तार भी ऑनलाइन क्लास फोर सरला तार दी 5टा फ्रूट 5टा फ्लावर ना 5टा वेजिटेबल ना मन रखापी ताको सब लिखिदेवी से पढ़ो आबे आम चल कि खाइबा बढ़िया है खाइब नु खाइब जोड़े करते गोटे आनी जोड़े खाई पारि 10:30 हेल्ले भोक भी होनी चल टे खा बेस कहीं दिन गाधेब तार फेर क्लास अच्छी काली हाँ काली मौसी आमर देते मंजा कहती बिरी बिरीटा को भावुली खरा देवी खरा नहीं किसी नहीं बालकनी की खरा पड़े पड़ी बाबा आज लंच रे कौन बनैबी किसी सेमती किसी ये नहीं भावुँ डालमाटा करी आउ बड़ी दीटा अच्छी ताको भाजी चूरी आउ कौन करी तो भाजिली आलू टमाटो गोटा चकटी आ किसी कर तो मंगलवार भेज नॉन भेज नहीं खाइबुन कि अति से खाला पड़े उठ पड़ेगा सही बस से बेसन चिल्ला को देखिए कहूँ मामा आमलेट करचु अंडा आमलेट पानी पिला देखो बिरी ये मुझे सुखाई किंतु खरा ना खरा कौन खरा पलैला सका पकई खरा आसी सीटी है ये बड़ी दीटा बिरी मौसी देते बिरी तापर हूँ हाँ कदली मंजा देती कदलीर मंजा भावुँ से मंजाटा आज देखुच कौन करी से वीडियोटा आपण मन सागर शेयर करी भावुँ मुझे देखिए कौन हो कदलीर मंजाटा कदली मौसी देते आज मंजाटा आज कौन करी भावुँ राई कले मैंने खाइबेनि कौन गोटे आज करी भावुँ छाणी भी आगे मुझे भावुँ बेसन रे आटा हूँ कदली आटे मोर भातटा बसी देखो भात आसी आसला भातटा बसी कौन डालमा करी तापर जहाँ करी मोर ये सुखी से खरा नहीं खरा गला आसी जिते भोर सुखेब खरा गला छुआ मानक सेपटे पाठ पढ़ा चली क्या हुआ हाँ पेनसिल ना कि पाठ पढ़ा चलती छुआ मानक रखुची परे कथा रखुची बाय बाय हाय फ्रेंड
देखो शाग मोर कालठू मोर आसीला अल्प काली तरबर होगी मुझे अल्प भाजी आउ अच्छी एबे बाछुची देखो आतक अच्छी आज सब बाछी आजी शाग भजाटा मत बहुत भल लगे मत कौन समस्ते आमर भल पाती मो पु झी समस्ते सब भल पाती कि बाछी डालमाटा हो गला भात हो गला हाँ आई डालमा हो गला भात हो गला केवल शाग भाजी आउ बड़ी दीटा भाजी चुरी आलू टमाटो भर्ता ये बास आउ कि नहीं आज लंच रे मोर एति किसी रेसिपी शेयर करी कहीं कौन डालमा भात शाग भजा हम रेसिपी शेयर करी आमती कम चलती एवं टाइम होगा 12टा बाजिले हाँ रखुची बाय शाग बाछी मत टाइम लगे शाग बाछापी जहाँ 12टा मत 12टा बाजू 12:30 हम मोर शाग सरू सरू रखुची बाय हाय गुड मॉर्निंग समस्त की नमस्कार मु रोजी आ रोजी ओडिया ब्लॉग को आपण मानक बहुत बहुत स्वागत करछि आशा करछि आपण माने बहुत भलरे थिबे मु भी भगवान को कृपा किसी बेसी भल नहीं ना बेसी खराब नहीं भले सेमती अच्छी आ देखंतु मोर माछटा आनी चिंगुड़ी आनी केजीटा आ रोही माछटा आनी 650 हम कहीं ये हजबैंड को दिहब चिंगुड़ीटा भाजिकी काली देवी कहीं काली तो गुरुवार मिलबनी ना तेणु आज नहीं आसली आज फ्रिज रे स्टोर कर रखी काली सका भाजिकी देवी कहीं कंपानी गोटे भाईना छुट्टी आसी मेडिसिनटा सरी जाइए मेडिसिनटा देवी मुझे भाविली चिंगुड़ीटा भाजिकी देदेवी कहीं चिंगुड़ी का बहुत भल पाती आपर हूँ चिंगुड़ीटा से मिले केवल यही माछ ही मिले आंध्रा माछ ही मिले चिंगुड़ीटा मिलेनी आउ सी भी आई रोही माछ खाई भी भल पाती तेणु कहली चिंगुड़ीटा आनिक भाजिकी देवी देखो माछ मोर केमी बछा हो सी मौसा बाछी जे मैंने सबूक भलारे बाछी ना देखो कहले हाँ झील मुझे बाछी देखो बहुत भी भिड़ थी मुझे तरबर ही पलि आसली कहीं पुअर ए क्लास अच्छी रेडी करी क्लास कर खाइए करनी कि ब्रेकफास्ट तेणु जल्दी जल्दी पलि आसली मुझे मुझे घरे बाछी देखो केते मैला बाहर चलतु देखु मो चुंगुड़ी माछर माने केते ये बाहर बछा चिंगुड़ा कोलबा छड़े मत बहुत बढ़िया लगे क्या चिंगुड़ी अच्छे भल लगे कमेंट कर मत करेंगे मत बहुत बढ़िया लगे ये बड़ चिंगुड़ी छोट चिंगुड़ी नुह छोट चिंगुड़ी तो ये नुह खाइबा मत भल लगे मत चिंगुड़ी माछ भल लगे मुझे खाएनी बेसी हाय पुणी थे आप समस्त को गुड मॉर्निंग केमी अच्छा आप बहुत भल अच्छी बाबा कौन कर जीनु तू खट तले गले खट गले हाँ मुझे पेन पेनटा खट तले गले खोजुची हो जा पर देखी खोजिक देव हाय कर दे हाय कर दे हलार कर जा जा कबटा कबटा मुझे खोल से पूरा आस्ता आस्ता से मुझे गोटे जिनस दीटा 3टा जिनस ऑर्डर करी फ्लिपकार्ट रे मुझे भाविली आपण मान संगे शेयर करी आपण मैंने तो मो परिवार भाया मुझे सब जिन जो शेयर कर सब कथा शेयर कर भाविली जिनसा 3टा जिनस मुझे ऑर्डर करी
ମାନେ ଗୋଟେ ଦିନରେ ଆସିନି 2-3 ଦିନରେ 3 ଦିନ ହେଲାଣି ଆସିଲାଣି। ମୁଁ ଗୋଟେ ମାନେ ଏକା ଥରେକେ ଆର ଗୋଟେ ଖୋଲିକିରି ଭିଡ଼ିଓ କରିବି ବୋଲିକିରି ମୁଁ ରଖିଛି। ମୁଁ ଖୋଲିନି, ମୁଁ ବି ଜାଣିନି କେମିତି କ'ଣ ଆର ଅଛି। ଚାଲନ୍ତୁ ଖୋଲିବା, ଦେଖିବା କେମିତିଆ ଜିନିଷ ଅଛି। ଖୋଲିଲେ ଦେଖିବା କ'ଣ ଆସିଛି, କ'ଣ ମୁଁ ଅର୍ଡ଼ର କରିଥିଲି। ଚାଲନ୍ତୁ। ସିକ୍ରେଟ୍ କେଆଣି କେମିତିଆ କ'ଣ, ମୁଁ ତ ଫ୍ଲିପକାର୍ଟରେ ଅର୍ଡ଼ର କରିଛି ଦେଖିକିରି ମୋତେ ଲାଗୁଛି ବହୁତ ଛୋଟ। ମୁଁ ସିନା କହୁଛି ବହୁତ ବଡ଼ ବୋଲିକିରି, ବହୁତ ଛୋଟ। ଛୋଟ ଯଦି ହେଇଥିବ ମନ ଆହୁରି ଖରାପ ହେଇଯିବ। छोट এটা তো দেখিলে বাসন স্ট্যান্ড, মানে বাসন স্টিল বাসন স্ট্যান্ডটা ଅଛି, কিন্তু এটা খালি বাসনটা ମୁଁ ଧୋଇକିରି ରଖିବି ବୋଲି ଏଇଟା ମୁଁ ଆଣିଛି। ଚଳିବ। এটা হচ্ছে କ'ଣ ଆପଣମାନେ କୁହନ୍ତୁ, এটা କ'ଣ ବାବା? এটা বেডশিট ଶୁଖେଇ ନେଲେ ବାବା। এটা প্যাকিং হচ্ছে না ସେଇଟା ଭଲ ପଡ଼ିବ କି ନାହିଁ କେଜାଣି। ସଫା ମାନେ ବୋଲି এটা হচ্ছে বেডশিট। बेडशीटर पिलो कवर अच्छी बड़ा ये बेडशीटर पिलो कवर देखो ये बढ़िया अच्छे। डबल बेड रे ये मत पड़गला के 340 ये पड़गला बेडशीटा आउ तार पिलो कवर ये दुटा तापर हूँ यहीटा पड़गला बासन स्टैंडटा मत पड़गला 354 सॉरी से पड़गला 354 आ बाकी हजबैंड को आनी मेसुर ये आनी पर्स मेसुर आनी ये दुटा जिन हूँ फ्लिपकार्ट यहाँ कहीं हूँ मेसुर आनी यहाँ
मत पड़गला 130 बेडसीट्र ये बेडसीट्र देखिए माने देखो ये बेडसीट माने फुल रही फ्लावर पिंक कलर फ्लावर किंतु इतने किसी ना पूरा प्लेनटा अच्छी प्लेनटा भी भल लगुनि ना गोटे फ्लावर कले भल लगे हूँ मोर जिनस मो फ्लिपकार्ट एबे किचन को मु पलि आसली सेटा फ्लिपकार्ट से गुड़ा जो आनी सेटा गोटे जो बासन स्टैंडटा मुझे आनी से बासन स्टैंड टी फटा अच्छी ताकू मु रिटर्न करी रखी आउ बेडसीटा कहीं मत भल लगुनि कहीं माने मोबाइल रे देखा फ्लिपकार्ट जिनस माने मोबाइल देखा फ्लिपकार्ट कौन जो जिनस तुम ऑर्डर कर मोबाइल बहुत बढ़िया देखा किंतु वास्तव आइला बेलू पाखक से गोटा केमती देखा दुईटा जाक रिटर्न करी रखी क्या ना भूल काम करिचु सॉरी कह कान द सॉरी कह देखु सॉरी केमती कहूँ ये मु बासन धोई धोची से आनी आटा भल पड़ानी रिटर्न मन बहुत खराब हो टीवी देखिए बोलिकी कौन हो दीदी पेन नहीं कौटी फिंगिलु कह दीदी की आग सरी कहीं आइले टीवी लगे मामा को सरी कहले हेनी दीदी पेन फिंगिलु दीदी कह सरी जाऊँ कहना दीदी कह सरी टीवी देखिए बोले जहाँ कह ता कर यहाँ देखो मो भात मोर यहाँ मु भात कौन कहले माने चाउलटा बहुत समय बस बतुरे नहीं गोटे 2 फुटन आसला बंद कर दूसरी गैस आर डाली डालटा मुझे कर मुग डाली आ बाकी माछटा मु भाजिक देखो मुझे लगो व्यस्त ना लगो पूरा कहली देखु आप भल देखी दूसरी भाजिकी मु माछटा रखी डालीटा करी मुग डाली आज करी माछ तरकारी करी भात करी बाकी किसी करें कहीं भल लगुनि टे रेस्ट करवा देखो मोर थुआ से रिटर्न करी चाहूँ रोसे स्टार्ट करदेवी आउ किसी रेसिपी शेयर करी देखुची आपण साथ कथा किसी रेसिपी देखी आपण मानू चलतु मुझे रोसे स्टार्ट करी 12टा बजला चलतु रखुची बाय देखु ए मोर तरकारी हो गला मु कैंटीन आनी देखिए कौन मत कह यहाँ हूँ सारू आनी करी माने घांट माछ घांट किंतु आज करने को इच्छा लगिलानी आज करदे सोरिष मसला देकी माछ बेसार आउ बाकी भल देखिए मुग डाली आईटा रहा भात मुग डाली शुणिक मुह सुखी गला नानी मुह सुखी गला कहीं से मुग डाली खाएनी खाएगर मुग न खा माछ तरकारी खाइब से मुग खाएनी मन सुखी गला मुग डाली केमती कहला माछ तरकारी मुग डाली भात बसीजा टे आज एतिकी हूँ लंच रे चिंगुड़ीटा आनी चिंगुड़टा भावुँ डिनर रे कौन करी चिंगुड़टा माछ कले माने रुटी खाइया को भल पाइबेनी रुटी कले खाइबे किंतु मते भल लगे भात माने खाइबापे किंतु मु तो भात खाइबिनी मु रुटी खाइबी तांका रुटी करदेवी आज भावुची चिंगुड़टा कौन रात करी
रुटी करी भात करी अच्छी डिनर कथा सी अलग कथा बहुत समय अच्छी आसी टाइम 12:30 मोर सेपटे भातटा मोर कौन कहले माने पुराणा चाउलटा किणिकी चाउल आणुची किंतु पुराणा चाउल कौन माने घंटे 1.5 घंटा पाखापाखि से फुटुची से कौन करे चाउल पानीटा फुटे चाउल पकाए आ भात फुटिले गैसटा बंद कर दिए अध घंटा 45 मिनट बंद करदेवी तापर से भातटा आपे आपे बतुरिकी किंतु भातटा किंतु बहुत बढ़िया हुई आपण मैंने थोड़े करूँ खातु जानते गैसटा भी एत सरबनी आम तो बाहर रही सब गैस यूज कलु एमती गैस सारे भी आमर भी बहुत ये हो मत जोटा भल लगे मुझे करे क्या मैंने ये कहूनी जे आपण मैंने मुझे करेंगे करेंगे मत बहुत भल लगे से भातटा मुझे गैसटा बंद करे तापर हूँ भात एवं आसला आसी मुझे 15-20 मिनट है गैस लगे पानी देसी भातटा से आसला भातटा गाड़ी बाकी जहाँ लंच करी देखिले तो माछ तरकारी मोर आज सोरिष मसला दे कर कहीं सोरिष मसला दे कर जो दिन माने देहटा भल लगुव से दिन 3 माने केते प्रकार 4 प्रकार 5 प्रकार आइटम कले भी किसी लगभग थका लगभग आज टी थका लगुच थका लगुच कहीं मो ठंडा टी अच्छी मुझे मेडिसिनटा खाई मत एक्चुअली मत भल लगुनि कहीं से मेडिसिनटा एत पावरफुल मेडिसिन खाइला मैंने खाली माने निद निद ही आसूची से भल लगुनि जहाँ तक मेडिसिन कोर्स कंप्लीट करा पड़ो सकाଳେ राति तेणु से खाई से निद निद लगुच भल लगुनि से डालटा तो कर झीर डाली सी खाइबनी कहीं सी मुँह बुले सारा मुग डाल देखिए तार मुग डालटा एत पसंद नुह सी खाइब से माछ तरकारी आंब अच्छी सी खाइब मोर डाली नुह मोपाइका मो पुओ झीर खाइबे ताकि डाली चलतु ये बहुत लंबा हो मो वीडियोटी मो वीडियोटी एंड कर मो वीडियोटी भल लगे लाइक करेंगे सब्सक्राइब करेंगे भूलें बेल आइकन क्लिक करेंगे सब्सक्राइब कले मुझे पाखे नुआ नुआ वीडियो पहुँचे पारि आपण सागर बहुत बढ़िया कथा हो पारि मत भी माने साटिस्फाई लगे आपण मानकर सब्सक्राइब कमेंट देखिले मत भी बहुत बढ़िया लगे आपण मैंने मोर फ्रेंड हो बहुत बढ़िया लगे डेली डेली मुझे संगे नुआ वीडियो पकेबी आपण संगे कथा भी हो पारि इंस्टाग्राम मोर हूँ रोजी ओडिया ब्लॉग मैं रखुच्छी मत इंस्टा जब फॉलो करेंगे रोजी ओडिया ब्लॉग आप इंस्टा मुझे फॉलो कर रखुच्छी बाय बाय टेक केयर लव यू भल रुहतु सुस्थ रुहतु समस्ते भल रुहतु रखुच्छी बाय देखु पुओ भोक कला मुझे दे दिए डालटा मुझे छुक करदे मुग डाली आपण मैंने जदि करी खाऊे मत कमेंट करेंगे यहाँ किणा मुग नुह यहाँ घर मुग आमर आम सासू देते मुगटा यहाँ माछ माछर फ्रेंड से कौन खाइबे जानी माछर से खाइब माने भजा माछ खाइबनी बाबा धोइब तले बसी जाए देखो यही पीस कंटा नथिबो एक खाइब किंतु से झोल खाइबनी केबे आलू पकई न था आम दियरंग प्रिय हम से आलू गोटे पीस माछ देइची यदि खाइब तो देवी नले हाउ चल मामा आस मत खुआई दे तू हाथ खाइब आस न आण सीटू मो पुओ कथा मानिलाणी माछ बस जा धोई पड़ी आस
टीवी चली खाइबा चलो। हाँ मुझे लगे मो पु जी हाथ में खाइब गुड बॉय हाँ लगे दूँ आस मु पानी आणुची आस बस पुत्र मोर अने खाइब हाथ धोई पड़ी हाथ धोई पड़ी फटाफट फटाफट लिटिल सिंघम देखिए खाइब देखु आ गोटे भल दृश्य देखी सका पारा को चाउल देती अधा खाई अधा अच्छी केमती खाऊ चाउल आप देखते दौनी रे बाबा लिटिल सिंघम दौनी पीस देखे केड़े पीस देखो केमती खाऊ चाउल साइड देखा एबे मो पु खाइब सेपटे पिजन खाऊची पारा खाऊची एपटे मो पु खाइब खाई दियो देखी वाह फैन लगे दियो जाओ फटाफट फटाफट बस स्टार्ट करो रेडी खाओ बाबा आदू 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 टीवी बंद कर देवी ए साइड रू खाऊनु टिके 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 देखो ताती जी गोले दिए तार बहुत ताती जी डालटा एबे छुंक कर ना एबे संगे संगे होइचे आर मो आदिर किसी नहीं सी मुग हेले खाइब हरड़ हेले खाइब कोलथ हेले खाइब किंतु मो झीर खाइब नहीं तार बहुत ये नखरा ताती बहुत जोर ताती रे मो हाथ कौन हो टिके थंडा हो बाबा खाइबू बाबा टिके टिके खाऊता टिके खाऊता टिके खा बाबा बाबा टीवी बंद कर देवी चलो सेमती खाइबनी तो खुआई दूची रखुची बाय।